सब तो पहले तो धर्मकोट विखे सारे पत्रकार वीर पहुंचे आ, उन्हां दा बहुत बहुत धन्यवाद जिन्हां ने साडी आवाज़ सरकार तक आम लोगों तक पहुंचाउण वास्ते अज साडे कोल पहुँच के जिहड़ा साडा माण वधाया। सारे मीडिया का बहुत बहुत धन्यवाद। अज की जिहड़ी प्रैस कॉन्फ्रेंस आ, इहदा मेन मकसद मेन मुद्दा जिहड़ा आ, अज कल जिहड़ा नौजवान चिट्टे की दलदल विच फसे हुए आ, धसे हुए आ, उन्हां नूं बाहर कढ़न वास्ते चिट्टे खिलाफ अंदोलन जिहड़ा अज अहीं शुरू करन जा रहे हां। भारतीय किसान यूनियन पंजाब वल्लों अज मीडिया दे नाल रूबरू तां होया जा रहा क्योंकि धर्मकोट अते कोट ईसे खां मोगा हल्के दे तकरीबन मोगा जिले दे सारे हल्के जिहड़े आ उन्हां दे विच आम ही चिट्टा विक रहा। हर रोज़ सोशल मीडिया राहीं खबरां भी मिलदियां रहिंदियां, मौतां भी नौजवानां दीआं जिहड़ियां होईआं। तां तुहानूं दस देना चाहुंदे कि हलका धर्मकोट दे विच जिहड़े साडे MLA साहब, इन्हां ने MLA बनन तों पहलां इक गल कही सी, इक वादा कीता सी कि जद मैं MLA बन गया हलका धर्मकोट दे विच चिट्टा नहीं वड़न देंगा। सो उन्हां नूं जानकारी देण वास्ते अज असीं मीडिया दे रूबरू हो रहे हां क्योंकि धर्मकोट दे विच वी चिट्टा अज शरेआम विक रहा, कोट ईसे खां दे विच वी शरेआम विक रहा। मैं उन्हां लोकां दे नंबर ते नाम वी नशर करांगा पर अज नहीं दस रहे। क्यों नहीं दस रहे? क्योंकि उन्होंने सावधान हो जाना आ, जदों पुलिस जां प्रशासन उन्होंने कार्रवाई करन लग्या तां उन्होंने अपना जो भी समान आ जां जो कारोबार करदे आ उन्हूं समेट लैणा आ। मैं पंजाब पुलिस और जिहड़े साडे उच्च अधिकारी आ DC साहब आ मोगा दे, उन्हां नूं बेनती करनी चाहुंदा कि मोगा जिले दे विच कम से कम तुसीं एक वारी पैरवाई करके देखो, पंजाब पुलिस नूं खुल्ले छड्ड के देखो। घर घर चिट्टा जिहड़ा पहुँचाउण दे वास्ते कई जिहड़े ब्लैकीए उह रात नूं अद्धी अद्धी रात पूरी पूरी रात मोटरसाइकलां ते घूमदे आ। मैनूं 3-4 दिनां तों इक फोन कॉल आ रही आ, एक भैण आ बेचारी बहुत ही दुखी, उहदा मैं नाम नहीं दसणा क्योंकि उहदे घर वाला भी चिट्टा पींदा आ। जे मैं उह भैण दा नाम दस्सां तां उहदा घर हो सकदा उजड़ जावे, उहदे घर वाला पहलां वी उहनूं बहुत कुटदा आ। ਉਹ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਵਾਰ ਵਾਰ, ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਤਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਗੁਹਾਰਾਂ ਲਾ ਰਹੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਈਕਲਾਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਰੈਲੀ ਕੱਢੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਸਾਈਕਲ ਚਲਾਉਣ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਗਰਾਊਂਡ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਵੇਖੋ, ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਦੇ ਆ, ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਇੱਕ ਡਰ ਆ, ਪਰ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫੜ ਰਹੀ। ਕੋਟ ਈਸੇ ਖਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਭੈਣ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਹੋਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਸੀ। ਉਹ ਭੈਣ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਚਿੱਟੇ ਦੀ ਭੇਂਟ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਮਰ ਗਿਆ, ਪਰ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੁਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿੱਟਾ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ਰੇਆਮ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਨਸ਼ੇੜੀ ਚਿੱਟਾ ਲੈਣ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਚਿੱਟਾ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਆਉਂਦੀ ਆ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਪੱਤੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ, ਆਪਣਾ ਹਫ਼ਤਾ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੋ, ਇੰਨਾ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤ ਮਰ ਰਹੇ ਆ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਪਈ ਆ, ਚਿੱਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਸਵੰਧ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਪਰ ਉਹ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਦ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੀ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤ ਇਸ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਦਲਦਲ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅੱਜ ਚਿੱਟੇ ਤੋਂ ਕਮਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਨਾ, ਘਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਚਣੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਆਊ ਜੇ ਇਹ ਦਲਦਲ ਨੂੰ ਨਾ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਧਸ ਜਾਊਗਾ। ਸਾਡੇ ਆਪਦੇ ਖੁਦ ਬੱਚੇ ਧਸ ਜਾਣਗੇ, ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਧਸ ਜਾਣਗੇ, ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਧਸ ਜਾਣਗੇ। ਮੈਂ ਕਈ ਵੇਖੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦੇ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਮੋਗੇ DC ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ੍ਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਦੋ ਨੌਜਵਾਨ ਉੱਥੇ ਚਿੱਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨੇ ਕੁ ਧੁੱਤ ਲੰਘੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜੇਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੀ ਚਾਬੀ ਡਿੱਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਭ ਰਹੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਈ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਦੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੁਰਾ ਮਨਾਵੇ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਅਸੀਂ ਰੱਖੀ ਆ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਚਿੱਟੇ ਖਿਲਾਫ ਅੰਦੋਲਨ ਅਸੀਂ ਵਿੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਹੋਕਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਕਿ ਆਮ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਕੱਲਾ ਬੰਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲੂਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਚਿੱਟਾ ਖਤਮ ਹੋਣਾ, ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਚੱਲੂਗੀ ਤਾਂ ਚਿੱਟਾ ਖਤਮ ਹੋਣਾ,
जे असी पुलिस के नाल रलांगे तां चिट्टा खत्म होना। मैं आप सरकार नूं बेनती करदा कि तुहाडे पिंडां दे विच जिहड़े आगू आ वलंटियर आ उहनां नूं अगे आउण दी लोड़ आ। जे तेरे मेरे वर्गा कोई दसदा आ वी इह चिट्टा लाउंदा जां पींदा आ तां उहदे उल्ट सरकार भी उल्ट ते MLA साहब ने भी मिंट च उल्ट हो जाणा। पर जिहड़े इहनां दे आप दे बंदे आ उहनां नूं चाहीदा जानकारी देण MLA नूं। असीं अज इक तुहानूं होर जानकारी देनी चाहुंदे कि साडा इक ना फेसबुक ते असीं पेज बना रहे हां चिट्टे खिलाफ़ अंदोलन। वो पेज नूं प्लीज़ तुसीं लाइक करना सारे भरावां ने, तुहाडे साथ दी लोड़ आ क्योंकि मीडिया वाले वीर हर वेले साडे नाल नहीं रह सकते क्योंकि इन्हां दे भी विचारियां दे घरेलू काम आ, इन्हां दे भी धीआं पुत्त आ। असीं उस पेज राहीं एक मैसेज लाया करांगे मीडिया नूं कि वीर जी अज असीं फलानी जगह पर जिहड़ा नशा छडाउण जा रहे हां जां नौजवानां नूं जिहड़ा नशे तों रहत करन जा रहे हां तां उसे सोशल मीडिया दे राहीं असीं मीडिया तक पहुँचा करांगे। तो मीडिया अगे सानू सहयोग पहला भी बहुत दिता तो हूँ भी दे रहा। मैं फिर तो बेनती करनी चाहना हल्के दे साडे MLA साहब नूं कि यह प्रेस कॉन्फ्रेंस करन दा साडा कोई यह नहीं कि असी किसी नूं नीवा विखाइए जां असी सरकार दे खिलाफ़ जानबुझ के रौला पाउणे आ, पर जिहड़ी हकीकी गल आ ओह तुहाडे तक पहुँचाउण दे लई क्योंकि अपने हल्के दे विच तुसीं सानू बेशक फोन करके पुछ लिओ, बेशक साडे नाल इक मीटिंग कर लिओ, तुहानू उन्हां बंदियां दे नाम ही दे दांगे जिहड़े चिट्टा वेचदे आ, नंबर भी दे दांगे। हरेक पिंड दे नौजवान जिहड़े नशा वेचदे आ उहनां दे नंबर साडे कोल पहुँच चुके आ, उहनां दे नां साडे कोल पहुँच चुके आ। पर असी जदों पुलिस प्रशासन ते सरकार इकट्ठे हो के साडे नाल चलण दा वादा करनगे तां असी खुद उहनां नूं ओह नौजवान जिहड़े चिट्टा वेचदे आ जां जिहड़े समगलर ने उहनां दे नंबर भी देंगे, उहनां दे नाम भी देंगे तुहानू। 10 दिनों दे विच पंजाब सरकार भगवंत मान जी नूं बेनती करदे आं कि चिट्टा रोकण वास्ते मुहिम शुरू करो, साडे नाल साडा सहयोग दिओ, असीं तुहाडे नाल सहयोग देवांगे। हलके दे साडे मोगे जिले दे जिहड़े 4 हलके आ उहनां दे MLA साहब नूं बेनती करदे आं कि आपो अपने हलकियां दे विच किसान जथेबंदियां नाल रल के इह मुहिम नूं अगे तोरो तां कि आउण वाले दिनों दे विच आपां चिट्टा खत्म कर सकीए ते जवानी नूं जिहड़ा पंजाब दे विच रख सकीए, जिहड़ी जवानी विदेशां जा रही क्योंकि भगवंत मान जी ने कहा सी पिछे कि गोरे इत्थे पढ़न वास्ते आया करनगे, गोरे इत्थे काम करन वास्ते आया करनगे। मैनू नहीं लगता कोई गोरा इत्थे पहुँचूगा क्योंकि गोरियां नूं पता है पंजाब दे विच जिहड़ा चिट्टा हर पिंड दे विच विकदा। तुसीं खुद कहिंदे हुंदे सी सत्ता चाउण तों पहलां कि चिट्टा घर घर वड़िया होया पंजाब दे, केजरीवाल साहब भी कहिंदे सी कि चिट्टा घर घर वड़िया, हुण किधर चल गया चिट्टा, चिट्टा तां उवें ही विक रिहा, उस तों वध विक रिहा आ। तुसीं गोरे इत्थे आउण दी गल करदे हो, मैनू लगता इत्थे कोई नौजवान नहीं रहि जाणा, किसी की जान नहीं बचनी क्योंकि इन्ना चिट्टा जिहड़ा टीके ला ला के चिट्टा पी पी के नौजवान नित आए दिन मर रहे आ, उन्हां दी हालत साडियां भैणां दी इन्नी माड़ी हालत हुई आ। मेरे गवांढ दे विच ही एक माता उहदा कल्ला कल्ला पुत आ, उह इन्ना क चिट्टा पींदा हर रोज़ कुट के उहदे तों पैसे लै के जांदा, 2-2 हज़ार रुपया, 1-1 हज़ार रुपया आ। जद असीं उहनूं कुटदे मारदे गालां कढ़दे आ तां उह माँ विचारी अगों रो पैंदी वी मेरे पुत नूं ना मारो। माँ तो फिर माँ ही आ, माँ का दिल फिर तरस आ जाता पुत दे, पर पुत माँ नूं कुट के हर रोज़ उहदे तों पैसे लैके जाता। सो मैं हथ बन के बेनती करदा सरकार नूं और प्रशासन नूं 10 दिनों दे विच तुसीं कार्रवाई करो, चिट्टा बंद करो, जे पुलिस चाहे तो 24 घंटे नशा खत्म कर सकती है। जिवें तुसीं कहिंदे सी कि असीं अतवाद खत्म करता 24 घंटे, उस तरह ही तुसीं जे चाहो तो चिट्टा खत्म 24 घंटे कर सकते। ये पंजाब पुलिस के हथ आ। मैं अज भी हिक ठोक के कहना कि जे पंजाब पुलिस चाहे तो चिट्टा 24 घंटे बंद हो सकता, जे सरकार चाहे तो सारिया हदा सरहदा सील करके चिट्टे आनों रोकया जा सकता। जे गल आप फिर गल उत्थे आने कि तुम कहना कि खरे सरकार तो उंगलों चकते हैं, अज चिट्टा जिहड़ा दिल्ली तो आ रहा ना कि पाकिस्तान तो आ रहा, कैमिकल बन के दिल्ली तो आ रहा। केजरीवाल साहब नूं बेनती करते कि आप दे शहर जिहड़ा तुहाडा स्टेट है जिहड़ी उत्ते भी रोक लाओ, हदा सरहदा तो चिट्टा जिहड़ा पंजाब नूं आ रहा, अज पाकिस्तान तो घट ते दिल्ली तो वध चिट्टा आ रहा। सो इन्नियां क बेनतियां प्रवान करनियां सारियां नूं, जे कोई गलत बोलिया गया होवे तां माफ़ी चाहुंदे आ। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।